Assalamu alaikum, my dear Shem stars. I hope you all are doing good. So today I am going to teach you the short sound of A. A की short sound है A. The short sound of A is A. जब हम A को किसी और लेटर के साथ ज्वाइन करते हैं, जैसे यहाँ पे हम इसको किया हुआ है ज्वाइन ब के साथ, तो A ब ऐब बन जाता है। ए ब ऐब। और जो आज हम वर्ड्स पढ़ने जा रहे हैं उनको बोलते हैं CVC वर्ड्स। CVC वर्ड्स मतलब मीन्स कॉन्सोनेंट वोवेल कॉन्सोनेंट। ठीक है, पहला लेटर यहाँ पे आप देखो, जो पहला है इसमें क है, क कॉन्सोनेंट है, उसके बाद ए है, ए वोवेल है, और ब है, ब फिर से कॉन्सोनेंट, इसीलिए इनको बोला जाता है CVC वर्ड्स। तो आप मेरे साथ रिपीट करेंगे ए ब ऐब, क ए ब कैब, ड ए ब डैब, ज ए ब जैब, न ए ब नैब, ट ए ब टैब, add, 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 bad, add, dad, add, had, add, lad, add, mad, add, bad, add, sad, egg, egg, ए को जब ग के साथ ज्वाइन करते हैं इट गिव साउंड एग, ब ए ग बैग, ग ए ग गैग, ल ए ग लैग, न ए ग नैग, र ए ग रैग, व ए ग wag, am, d dam, j jam, r ram, y yam, an, k can, f fan, man, p pan, r ran, v van, app, k cap, l lap, map, nap, rap, tap, yap, at, bat, cat, fat, hat, mat, rat। तो आप ऐसे ही इस पेज को ए की शॉर्ट साउंड को रीड करेंगे और ऐसे ही आप ज़ोर से इनको पढ़ेंगे और एब, एड, एग, एम, ऐप, एट, एन, इन पे आप CVC वर्ड्स बनाओगे इन्हीं साउंड्स पे। सो थैंक यू।